तो कितनी शानदार खूबसूरती की बच्चियाँ, फुल लंबा कान, सेकंड लैक्टेशन में और फुल लंबा साइज का कान है, देख सकते हैं आप। थन और थनों में गैप। एडर की खूबसूरती भी बहुत ही तगड़ी है। बच्चियाँ दिखने में वही तो इसकी प्योरिटी बहुत ही प्यारी। देखो आप, देखो एडर। नमस्कार। काट दे।